हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है काजल और केएम इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। आज मेरे पास आया है आहुजा का 250 वाट। इसका प्रॉब्लम आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हो, ये आहुजा कंपनी का 250 वाट। इसमें पावर एलईडी ग्लो नहीं हो रहा था, लेकिन हॉर्न का और बॉक्स का एलईडी ग्लो हो रहा था, लेकिन थोड़ा धीमी ग्लो हो रहा था, उतना अच्छा नहीं। और वॉल्यूम भी कुछ भी काम नहीं कर रहा था। थोड़ा साउंड आ रहा था, लेकिन वो साउंड आपको सुनाता हूँ कैसे साउंड आता है। आप सुन सकते हो। अभी चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम, क्या फॉल्ट है। पहले वोल्टेज इसको चेक करते हैं, देखते हैं। मीटर को मैंने सेट करता हूँ, उसके बाद देखते हैं। अभी देख सकते हो कैपेसिटर में वोल्टेज इसका 9 वोल्ट आ रहा है। आप देख सकते हो, इसमें 9 वोल्ट आ रहा था, लेकिन कैपेसिटर में तो 9 वोल्ट नहीं आना चाहिए था। इससे 32 वोल्ट आना चाहिए था, उसके ऊपर ही होना चाहिए था। लेकिन ट्रांसफार्मर में एसी वोल्ट में देख सकते हो आप 21 वोल्ट आ रहा था। ट्रांसफार्मर आउटपुट में 21 वोल्ट आ रहा था, लेकिन कैपेसिटर में 9 वोल्ट आ रहा था। या तो फिर कैपेसिटर ख़राब है, या तो फिर डायोड ख़राब है, कोई तो ख़राब है। तो ट्रांजिस्टर भी शॉर्ट हो सकता है, लेकिन ट्रांजिस्टर शॉर्ट होगा तो कोई भी वोल्टेज नहीं आएगा। अभी देखिए, डायोड में एसी लाइन में 21 वोल्टेज तो आ रहा था, लेकिन डीसी में आप देख सकते हो, डीसी में 10 वोल्ट आ रहा था। मतलब डायोड मेरे को ख़राब लगता है। अभी देख सकते हो 10 वोल्ट आ रहा था, उसके ऊपर नहीं आ रहा है। तो डायोड को अच्छे से चेक करते हैं पहले डायोड को खोल लेते हैं। उसके बाद कैपेसिटर को देखेंगे। अगर डायोड सही रहे तो कैपेसिटर को चेक करेंगे। पहले तो डायोड को डाउट होता है, डायोड को चेक करते हैं। अभी देखते हैं। डायोड में क्या है, डायोड को पहले वायर से खोल लेते हैं। उसके बाद देखते हैं डायोड को मीटर से माप के क्या दिखाए। दोस्तों, कोई भी एम्पलीफायर हो, ठीक करने के लिए मेरे साथ कांटेक्ट कीजिए। आप देख सकते हो डायोड का नंबर KPBC 3510। डायोड को चेक करते हैं। डायोड रेंज में चेक करते हैं इसको। डायोड आप शायद देख सकते हो, डायोड भी फट गया है इधर। आप ठीक से दिखाई नहीं दे आपको, देख सकते हो, यहाँ से उखड़ गया वो डायोड। अभी देख सकते हो, मतलब ये डायोड ही फट गया, ये डायोड खराब हो गया। अभी मैंने नया एक डायोड लिया, सेम नंबर का। ये ओरिजिनल डायोड होता है।
आपको दिखाता हूँ मीटर से चेक करके। दोनों डाइट का सेम सेम माप के दिखाता हूँ आपको। अभी देख सकते हो एक साइड में दिखा रहा है, दूसरे साइड में सेम दिखा रहा है। देख सकते हो। अभी देख सकते हो यहाँ पे ये ओपन हो गया, अंदर से ओपन हो गया क्योंकि डाइट शॉर्ट हो गया ना, इसलिए ओपन हो गया अंदर। एक लाइन तो है लेकिन दूसरा जो डाइट का ब्रीज अभी ब्रीज नहीं हुआ है इसमें। एक साइड ठीक है लेकिन दूसरा साइड खराब हो गया इसका। गलत उल्टा उल्टा माप दिखा रहा है। ओपन हो गया इसका डाइट अंदर से। अभी दोस्तों नया डाइट को ठीक से सोल्डरिंग करेंगे, उसके बाद और में लगा देंगे। दोस्तों मेरा हिंदी उतना अच्छा नहीं है, आप लोग कमेंट कर सकते हो मैं हिंदी से बनाऊँ या बांग्ला से बनाऊँ। आप समझ सकते हो मेरा हिंदी। अगर कोई भी गलती हो जाए तो मेरे को माफ़ कर देना। ठीक है, ये रेड वायर को प्लस में लगाता है। इसमें जो प्लस का आइकन है देखो, आप देख सकते हो प्लस का मार्किंग किया हुआ है, उसमें लगाएंगे रेड वायर को। इस रेड वायर को एकदम ऑपोजिट साइड जो होता है, मतलब रेड मार्किंग जो होता है, जो प्लस आइकन का होता है, उसके ऑपोजिट साइड में माइनस होता है। और एक साइड में एसी का सिंबल है, एसी लिखा हुआ है, उसका ऑपोजिट साइड में एसी का दूसरा मार्किंग हुआ होता है। लेकिन इसमें दो ही मार्किंग हुआ होता है, इधर एसी और प्लस, मतलब प्लस का ऑपोजिट हो माइनस और एसी का ऑपोजिट और एक एसी। ऐसे ही डाइट लगाता है। दोस्तों अभी बारिश हो रहा है, आप बारिश का आवाज़ सुन सकते हो। इसका वेल्डिंग अच्छे से करना होगा क्योंकि थोड़ा हीट हो जाने से ये शोल्डरिंग खुल जाता है। ठीक से करना होगा क्योंकि इसका बहुत मोटा ये वायर होता है। इसमें अच्छे से वेल्डिंग नहीं करोगे तो खुल जाएगा बाद में। उसको ठीक से लगाना होगा, उसके बाद शोल्डर दे देना होगा, नहीं खुलेगा। वायर भी थोड़ा मोटा मोटा होता है इसमें, ये डीसी वायर होता है। अगर इसको ऐसे तैसे लगाओगे तो बाद में खुल जाएगा, थोड़ा हीट होने से खुल जाएगा। अब ज़्यादा जोर से बारिश आ गया। और दोस्तों इसमें हीट सिंक पेस्ट दे रहा हूँ अब मैं। पहले में तो हीट सिंक पेस्ट नहीं था, अभी मैं दे रहा हूँ क्योंकि इसका हीट डिसिपेट बहुत अच्छे से हो जाएगा, तो डाइट उतना हीट नहीं होगा। जो हीट सिंक होता है वो हीट हो जाएगा।
तो इसका हीट जो हो उसमें एडजस्ट हो जाएगा, तो ये कूल रहेगा डायरेक्ट और ख़राब भी जल्दी नहीं होगा। इसको डायरेक्ट को फिट करते हैं अभी नट लगा के, उसके बाद देखते हैं क्या प्रॉब्लम आता है। क्या कुछ वोल्टेज सही होगा कि और भी चेक करना पड़ेगा हमको। अगर दोस्तों मेरे को कुछ पूछना है तो आप लोग कमेंट कर सकते हो मेरे को। इसी तरह वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और कोई भी एम्पलीफायर, इन्वर्टर और होम थिएटर कोई भी चीज़ हो आप लेके आना, मैं रेडी कर देता आपको जल्दी जल्दी। मेरे शॉप चौधरी हाट में है। आप लोग मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो, उसके बाद ले आ सकते हो। आप देख सकते हो वोल्टेज अभी देखो 34 वोल्ट आ गया। अभी देख सकते हो। अभी देखो बायोसिंग वोल्टेज चेक करता हूँ। 10 डिस्टर का बायोसिंग वोल्टेज अभी देख सकते हो 42 वोल्ट, 0.42। अभी दूसरा साइड का भी चेक करता हूँ। दोनों साइड का सेम सेम होना चाहिए। अभी देख सकते हो 0.42 सेम टू सेम। अभी एम्पलीफायर ओके हो गया होगा। अभी साउंड लगा के चेक करते हैं। मिक्सर में कनेक्ट करता हूँ मैं, उसके बाद दिखाता हूँ आपको। बॉक्स भी कनेक्ट कर देता, उसके बाद साउंड सुनाता हूँ आपको। दोस्तों मेरा हिंदी थोड़ा अटक जाता है, प्लीज़ मेरे को माफ़ कर देना। अभी आपको दिखाता हूँ लाइन लगा के। अभी साउंड सुन सकते हो आप। अभी कैमरा को सामने पहले किंतु पावर का एलईडी ग्लो। थैंक यू दोस्तों, अभी सब ओके है। थैंक यू।